Oh, oh shit. Oh, wow. Oh, एक्चुअली फील नहीं हो रहा। मेरा डेस्क जॉब है, तो ऑलमोस्ट पूरे दिन बैठ के सिर्फ डेस्क पे काम करना होता है। उसकी वजह से मेरे शोल्डर्स में बैक, लोअर बैक बहुत ज़्यादा पेन करती है। तो वही मेजर इश्यूज है, नेक, शोल्डर और बैक। अच्छा, आपको हेडेक्स होते हैं? हाँ, बहुत फ्रीक्वेंट, और वही स्क्रीन पे देखते देखते माइग्रेन इश्यूज, अच्छा, हेडेक भी बहुत। मेरा मेजरली यही है, मेजरली ये ना शोल्डर शोल्डर्स, पार्ट है। बैक, ओके, सर, हेड एंड अच्छा, नेक। ठीक है। हाँ, आपका हम रेंज ऑफ मोशन चेक करेंगे। ऐसे खड़े हो जाइए। ये हाथ उठाइए। कितना ऊपर जा रहे हैं? कंफर्टेबली जा रहे हैं या स्ट्रेच कर रहे हो? जितना यहाँ तक कंफर्टेबली। कंफर्टेबली हाँ, जाता है। बस। और ये वाला? यहाँ तक। ओके, ठीक है। ये कम जा रहा है थोड़ा, राइट? ये ज़्यादा हाँ जा रहा है। हाँ। ठीक है। अभी आप बैंड होइए। नीचे कितना जा रहा है? इतना ही जा रहा है? ये मैक्स है मेरा। ओके, तो इसमें आप जब बैंड हो रहे हो तो आपको यहाँ पे स्टिफनेस फील हो रहा है हाँ, लोअर यहाँ पे? पे बहुत स्टिफनेस फील हो रहा है। ओके। और कहीं कोई एक्टिविटी करने में ज़्यादा बैठ के खड़े हो रहे हो या खड़े होके बैठे हो, खड़े खड़े बैठे हो तो हाँ, वो पेन होता फिर है? वो मेरे नीज में आता है। मतलब नीज में मैं ऐसे आता बैठूंगी और फिर मैं ऐसे ऐसे चलने लग जाती हूँ, क्योंकि है? नीज पे आता है। अच्छा। और क्या एंगल में आता है उसकी वजह से? हाँ, थोड़ा सा एंकल, मेजरली नीज। उठा? और जैसे ओह, लगा वेरी ना? नाइस, मस्त आ रही है। ये देखो, एक पैर छोटे एक पैर बड़े है। ये पैर हम्म। जरा इस पैर पे ज्यादा वजन देते हो ना? हाँ, मेरा यही इसी पैर से बहुत पसंद था, और मेरा आदत ही है। मेरा एक्सीडेंट हुआ था उसके बाद से ये ये पैर पैर पे। में प्लास्टर था, तो ये पैर पे ज्यादा पेन देने की आदत अच्छा, उसी वजह से गैप कम हो गया थोड़ा। यहाँ पे जो बोन में जो है। गैप होता है हाँ। ना, वो थोड़ा कम हो जाता है। ओके। उस वजह से हमें थोड़ा छोटा लगता है, पर वो नेचुरल है, वो वापस रिटर्न आ जाता है। तो हो सकता लूज। पीछे जाओ। छोड़ दो। ये देखो। ओह नाइस। लूज एकदम। ओह। वाह। अच्छा लगा? बहुत। मतलब मुझे ऐसा लगा था कि मेरे इतना मूव ही नहीं होता पैर। अच्छा, अभी मूव हो रहा है? हाँ। पेन नहीं है ना? ओह, मैं इतना कभी कर ही नहीं पाती थी पैकेट की वजह से। वो भी थोड़ा अलाइन हुआ ना, तो आपकी थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ गई, रेंज ऑफ मोशन थोड़ा बढ़ गया ना, उस वजह से थोड़ा ज़्यादा मूव कर सकते हैं ऐसा। ओह पहले वाह। से थोड़ा बेटर फील होगा हाँ, तो मुझे पता ही नहीं था मेरे पैर की रेंज इतनी है। आपको। वो जो थोड़ा अटक रहा था डिसलाइनमेंट की वजह से थोड़ी रेंज खुल गई अभी। ओह। थोड़ी लूज रखिए, छोड़ दीजिए। हम्म। तुम्हारे सर्वाइकल पार्ट जो है ना, जो हम्म। स्टिफनेस वगैरह है, उसको थोड़ा अलाइन करेगा ये। ओके। एकदम लूज रखिए। ओह वाह। वाह। हाँ, यहाँ से कितना हल्का फील हो रहा है। लूज। ओह। ओह शिट। वाह। इस साइड बहुत ज्यादा था। हाँ, उस साइड कम था, इस साइड बहुत ज्यादा था। मुझे एक करवट से सोने की आदत है शायद, इसलिए। हो सकता है कि आपको एक बार ज्यादा वाह। डिसलाइनमेंट था, उस वजह से हाँ। बहुत लंबा फूटा। वाह। कितना सही, हल्का हल्का फील। वाह।
बहुत मस्त वाली टक कान के अंदर तक बजी। आह! बस आवाज। ओह खुल गए एक्टिवेट हो गए कान। जब एयरपॉड्स जैसे हो गए। हाँ बॉडी एकदम लूज। ब्रीथ इन, ब्रीथ आउट। आह! आह! कैसा था? बहुत ही अमेजिंग था। मुझे ऐसा फील हुआ कि कट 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 नीचे तक फील आया वो। पूरा नीचे तक गया ना, लोअर फुल बैक ऐसे ऐसे टक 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 जैसे कोई चेन और किसी ने चक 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 चक। तक। आह! वाओ वाओ जैसे लग रहा है मैं मूव कर रही हूँ तो ना मुझे फील भी नहीं हो रहा है। वाओ हाँ पहनना ना लोअर बैक में। हम्म थोड़ा हम स्ट्रेच करते हैं लोअर बैक में। हम्म। लूज। ओह पहना है? पहना है कुछ? नहीं नहीं ना। वाओ सही है टूटा? हाँ हम फुट। दोनों हाथ पीछे रखिए। यहाँ पे फिंगर लॉक। एल्बो क्लोज। थोड़ा आगे जाइए। बस अभी आपको लीन होना है, पीछे नहीं आना है। ओह वाओ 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 मस्त है शोल्डर्स वाओ रेंज चेक मस्त करिए, शोल्डर ऊपर लीजिए। वाओ ओह एक्चुअली फील नहीं हो रहा जैसे पहले ऐसे आ रहा था कि हाँ यहाँ से ज्यादा मुझे प्रेशर देना पड़ रहा है बट ये नेचुरली ऊपर जा रहा है एकदम पूरा ऊपर जा रहा है ना, एक ही हाँ बार में क्लियर हो गया। यस वाओ ठीक है? मस्त अच्छा एक बार झुक के देखिए। ओ बढ़ गया पहले से बढ़ गया? हाँ पहले नी तक था कि इतना तक था ना? पहले यहाँ तक था हाँ ये जो अभी यहाँ हो रहा है हाँ, यहाँ पे स्टिफनेस थी उस वजह से। अब यहाँ पे कैसे आपने ओपन कर दिया ना, बोन को अलाइन किया, तो थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ गई। ओह नाइस अभी मैं वो अपने आसन कर सकती हूँ थोड़ा बेटर अच्छा, कैसा लगा? बहुत ही अच्छा लगा बहुत रिलैक्सिंग और बहुत ही फ्री लगती है बॉडी अभी अच्छा, पहले कहाँ पेन था आपको? पहले मुझे शोल्डर बैक नेक हेड और नीज का तो पेन था ही उसके साथ एंकल पे भी आ रहा था ओके, और अभी? अभी बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा मुझे पेन मतलब शोल्डर का और बैक का मुझे बहुत टाइम से पेन था 3-4 महीने से बहुत क्रोनिक पेन था अभी आई कैन नॉट फील इट अच्छा। बिल्कुल ज़ीरो पेन है अभी और बहुत मोमेंट्स पहले ऐसे थे कि मैं बिल्कुल हाथ हिलाने में मुझे ऐसा लगता था क्योंकि मेरा डेस्क जॉब है मैं ऐसे बैठी रहती थी मेरा शोल्डर्स जैम थे और अभी आई कैन मूव इट सो फ्रीली मेरे आर्म्स सब कुछ बहुत फ्रीली मूव हो रहे हैं ऑसम अच्छा लगा ना? बहुत ही अमेजिंग ऑसम एक्सपीरियंस अच्छा, पहले आपको 10 में से कितना पेन था? 10 10 में से 10, और अभी? अभी अभी ज़ीरो जीरो। अभी मुझे लिटरली फील नहीं हो रहा एक भी पेन फील नहीं हो रहा जो मुझे पहले हो रहा था बैठते टाइम उठते टाइम मुझे फील हो रहा था कि हाँ एक है कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है वो अभी मुझे बिल्कुल फील नहीं हो रहा है करेक्ट। बेस्ट पार्ट वाज जब मुझे आपने वो टॉवल डाल के जो स्ट्रेच दिया और वो बैक में जो ये वाला स्ट्रेच था उससे मुझे ऐसा फील हुआ कि बैक का सारी अलाइनमेंट हो गई और जितना भी पेन था वो सब गॉन वो बेस्ट पार्ट था आज के सेशन का ओके, थैंक यू।
Thank you so much. This was the best session. They are awesome. I would highly recommend the Chirophysio couple. They are best. आपको कहीं पे भी पेन है, कोई भी प्रॉब्लम है, please do contact them. They are the best. Thank you. They know what they are doing and they are best at it.